आणिकी डाक्तरी प्रेस्क्रिप्शन नथिले सिरप मना अर्थात कफ सिरप को मना करा जायछि। विभिन्न प्रकार सिरप सहित कफ सिरप बिक्री उपरे कटकणा लगाइले केंद्र सरकार। केंद्र स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय पक्षरु विज्ञप्ति प्रकाश पाई। औषध नियम 1945 एक बड़ धरण परिवर्तन होइछि। निशा कारबार और कफ सिरप जनित मृत्यु पर सरकार यह निष्पत्ति नहीं। गत वर्ष अक्टोबर में मध्यप्रदेश छिंदवाड़ा और राजस्थान में कफ सिरप जनित मृत्यु सारा देश में आलोड़न सृष्टि करथिला। औषध खाइबा परे अनेक पिलांकर किडनी फेल होई मृत्यु होइथिला। परीक्षण में सिरप रे डायथेलिन ग्लाइकल मात्रा 48% रु अधिक थिबार जणा पड़ता। यहाँ पर डीजीएचएस पिलामानंकर चिकित्सा पई बहुत कफ सिरप व्यवहार उपरे सतर्कता जारी करथिला। केंद्र सरकार एवं कठोर कार्यानुष्ठान नहीं। जेकोसी प्रकार सिरप किणवा पई डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन देखाइबा को पड़िबो एवं मेडिकल स्टोर परिचालक मानक मध्य प्रेस्क्रिप्शन बिना बिक्री न करने को निर्देश रही। नियम उल्लंघन कले आईनगत कार्यानुष्ठान भी हो पारे। स्वास्थ्य विशेषज्ञ मानक अनुसार लोके प्रायतः निजे किणी औषध सेवन करिथांती। भूल औषध व्यवहार पार्श्व प्रतिक्रिया और गंभीर स्वास्थ्य समस्या देखा दिए। अनियंत्रित औषध व्यवहार को रोकवा और रोगी सुरक्षा पर सरकारी पदक्षेप सिरप किणवा पूर्व डाक्तर सहित परामर्श करी प्रेस्क्रिप्शन नेबा बाध्यतामूलक रही। जनसाधारण ठारू आपत्ति और परामर्श पर संशोधन ड्राफ्ट जारी करा जायतिला। सरकार कहिसेंती जे परामर्श गुडी को विचार करबा परे चूड़ांत संशोधन करा जायछि। तो किसी गुरुत्वपूर्ण तथ्य आम आपण को सामना को आणुचु। डाक्तर देखिले ही सिरप मिलिबो। जेकोसी प्रकार सिरप किणवा पई डाक्तर को प्रेस्क्रिप्शन आपण को देखाइबा को पड़िबो। आनिकी मेडिकल स्टोर परिचालक मानक मध्य प्रेस्क्रिप्शन बिना बिक्री न करबा को निर्देश रही। नियम उल्लंघन कले आईनगत कार्यानुष्ठान हो पारे। स्वास्थ्य विशेषज्ञ मानक अनुसार लोके प्रायतः निजे किणी औषध सेवन करिथांती। भूल औषध व्यवहार पार्श्व प्रतिक्रिया और गंभीर स्वास्थ्य समस्या जहाँफल देखा दिए। अनियंत्रित औषध व्यवहार को रोकवा और रोगी सुरक्षा पर एभली एक सरकारी पदक्षेप निया जायछि। सिरप किणवा पूर्व डाक्तर सहित परामर्श करी प्रेस्क्रिप्शन नेबा एणिकी बाध्यतामूलक। जनसाधारण ठारू आपत्ति और परामर्श पर संशोधन ड्राफ्ट जारी करा जायतिला। सरकार कहिसेंती जे परामर्श गुडी को विचार करबा परे चूड़ांत संशोधन करा जायछि। डॉक्टर सूर्यप्रकाश चौधरी स्वास्थ्य विशेषज्ञ आम सहित लाइव उपस्थित रोचते संपर्क में अधिक आलोचना करने। डॉक्टर चौधरी विलंबर हेले मध्य पदक्षेप को ए पदक्षेप स्वागत योग्य निश्चित भाव में टी विलंब होती। निश्चित भाव में केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय जो पदक्षेप आज नहीं बहुत स्वागत पदक्षेप आगुरी नबार था। आ गोटे कथा भी कहबी केवल कफ सिरप नुहे समस्त मेडिसिन उपरे जहाँ फर्मुलेसन अच्छी कि मेडिसिन अच्छी बिना डाक्टर प्रेस्क्रिप्शन ने कौन सी मेडिसिन दुकान हूँ ओवर द काउंटर हूँ केमिस्ट ड्रगिस्ट कई जमी बिकी न पारे कड़ा ना दरकार। कहीं जो पाठ पढ़ी से फार्मासी कर काम हो मेडिसिन केम देवे केमती खाइबे खाइला पर खाइला पूर्व डोज एटा बुझेबे डाक्तर मैंने क्या मेडिसिन देवे से जिन करेंगे। तेणु ओवर द काउंटर जो आजिकल चली गाँ ठू आरंभ कर सहरांचल पर्यंत ओवर द काउंटर जी ना सी सब मेडिसिन खाई दौरान बहुत बड़ आगु सर याको ग्राउंड लेवल रे सर कार्यकारी करबा आपन को एते सहज लागु छी सर। निश्चित यदि कड़ाकड़ी नियम हम एवं जदि सीडीएसको एवं ड्रग कंट्रोल तरफ पदक्षेप नियाजिवो जो माने बिना प्रेस्क्रिप्शन मेडिसिन देले ताको बे कड़ाकड़ी नियम नियाजिवो। किछि दिन पे सस्पेंड कर दिया किछि दिन पे तांकर ड्रग लाइसेंस अवरोध को रखि दिया जिवो। तो जहाँ बेले ग्राउंड लेवल भी काम हम किछि असुविधा नहीं। किंतु वर्तमान समय जेते बेले राज्य सरकार ओडिसा ग्रामांचल पीएसओ सीएससी ठू आरंभ कर अत्याधिक डाक्टर मानक पोस्टिंग करने निष्पत्ति नहीं से समय ओवर द काउंटर मेडिसिन बिकी लाभ ना सफिशिएंट डाक्तर आगु अवेलेबल हेबे लोक मैंने भी चिकित्सा पाई पारिबे। किंतु यही जो ओवर द काउंटर से माने मेडिसिन बिकुचंती तो कफ सिरप कथा भी आलोचना करूचे पिला माने क्षेत्र स्पेशली कौन थाए ना ताको गोटे पर्टिकुलर डोज हिसाब से दबा पड़े। आप गोटे सिंपल सिंगल फॉर्मुलेशन नहीं पारिबेनी माने हेटी पिला को ओजन बयस हिसाब से मेडिसिन दिया जाए 10 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट है 5 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट है गोटे केजी 2 केजी डिफरेंस हेले भी तार भी डोज चेंज हो। तेणु सेगुड़ा ओवर द काउंटर समस्या जानी न था से जो डोज स्पेशली पिला माने क्षेत्र जोटा दिया जाए सर बिना प्रेस्क्रिप्शन रे कफ सिरप जदि आपण सेवन करूछंती ताले यार बैड इंपैक्ट बा खराब प्रभाव शरीर ऊपर कोन पड़िबो सर।
सर कफ सिरप हूँ गोटे जिनिस कौन ट्रिटमेंट नुहे आमर टेम्पोरारी कफ सप्रेसांट खासटा को सप्रेस करदब बहुत समय कौन हुए ना पिला मान क्षेत्र में खासटा ठंडा ज्वर भी पारे आजमा भी पारे निमोनिया हो पारे कौन लंग सब्सट्रक्शन भी पारे तेणु ये जो काश है गोटे कफ सिरप खाई कापेटर दबे देले परवर्ती समय रोगटा धरा पड़ू पड़ू बहुत सीवियर हो जाऊँगी जोटा बहुत समय जो कफ सिरप खाइबा द्वारा से रोगटा सप्रेस हो जाऊँ जना पड़ू सर बेसिकली जना पड़ू सर आम देखु युवपीढ़ी मध्य कफ सिरप नेबा नियमित भाव में किसी युवपीढ़ी अच्छा जो मैंने नियमित भाव में कफ सिरप नियंती सेटा कौन हुए ना सेटा माने एडिक्शन हिसाब व्यवहार करते कहीं ना कफ सिरप रे गोटे हमर ब्रोंकोलाइटिक थाए म्यूकोलाइट जोटा कफटा पतला करे कफ सप्रेशन जो खासटा कमे दब एंटीहिस्टामिनिक थाए जोटा एलर्जी को कमे दब से साधारणतः जो कफ सिरप जो फॉर्मुलेशन थाए 3-4 ड्रग्स मिसी थाए से भल निद कराए माइंड टा गोटे काम कर दिए जोटा कि साधारणतः कौन निशा जमी गोटे इफेक्ट थाए जमी गोटे आल्कोहलिक इफेक्ट थाए तो से इफेक्ट थाए जमी विभिन्न प्रकार भेराइटी आप पाइनापल फ्लेवर मैंगो फ्लेवर विभिन्न प्रकार फ्लेवर यार अपव्यवहार है बिना डाक्तरी प्रेस्क्रिप्शन रे बेसी व्यवहार करागला युवपीढ़ी द्वारा बा साधारण लोकों द्वारा तेणु से सरकार एभली एक कठोर निष्पत्ति नहीं एवं 19 औषध नियम 1945 एक बड़ परिवर्तन आनी देखा कथा ग्राउंड लेवल रे यह केते दूर कार्यकारी हो पारुछि। बहुत बहुत धन्यवाद स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर सूर्य प्रकाश चौधरी ए संपर्क में आम सहित विस्तृत भाव में आलोचना करुଥିଲେ।